फ्रीगंज स्थित गुरुद्वारा सुख सागर में सिख समाज के 8वें गुरु हरिकिशन साहिब का प्रकाश पर्व श्रद्धा और समर्पण के साथ जन्मोत्सव बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। इस अवसर पर गुरुद्वारे में सुबह से ही कीर्तन और कथा की रसप्रद संगत का आयोजन किया गया। गुरुद्वारा सुख सागर के अध्यक्ष चरणजीत सिंह कालरा ने बताया, जन्मोत्सव के पावन अवसर पर विशेष रूप से दिल्ली से रागी जत्था उज्जैन पहुंचा था, जिन्होंने अपनी मधुर वाणी और कीर्तन से संगत को निहाल किया। कार्यक्रम की समाप्ति के बाद सभी उपस्थित श्रद्धालुओं ने मिलकर लंगर चखा। गुरु हरिकिशन साहिब का जीवन सेवा और बलिदान का अनुपम उदाहरण है। उन्होंने मात्र 5 वर्ष की आयु में गुरु गद्दी प्राप्त हुई और 8 वर्ष की अल्प आयु में ही उनका निधन हो गया। जब गुरु हरकिशन साहिब दिल्ली में थे तब वहां चेचक की महामारी फैल गई थी। गुरु साहिब ने अपनी दैविक शक्ति से लोगों को इस बीमारी से मुक्ति दिलाई। कहा जाता है कि उन्होंने अपने सरोवर में स्नान करने वालों को चेचक से मुक्त किया और अंततः उस चेचक को स्वयं अपने शरीर में धारण कर लिया, जिसके परिणाम स्वरूप उन्होंने अपने प्राणों का बलिदान दिया। मानवता के प्रति इस महान सेवा और बलिदान के कारण उन्हें बाला प्रीतम बाल गुरु के नाम से भी जाना जाता है। आज सिख समाज के 8वें गुरु श्री गुरु हरकिशन साहब का जन्म उत्सव है और बड़ी धूमधाम से उज्जैन की सिख समाज एवं सभी समाजजन मिल के हम गुरुद्वारा सुख सागर में यह पर्व मना रहे हैं, जिसके लिए विशेष तौर से दिल्ली से रागी जत्था भी कीर्तन वाचन कर रहे हैं। उसके बाद पूर्ण समाप्ति हो चुकी है और सभी जन मिल के प्रेम भाव से ये पर्व मना रहे हैं। इसका संदेश ये है कि गुरु साहब बहुत ही अल्प उम्र में उनको गुरुगद्दी मिली थी। 9 वर्ष की आयु में उनका अकाल चलाना हो गया था। गुरु साहब के बारे में ऐसा कहा जाता है इतिहास में कि गुरु साहब जब दिल्ली में विराजमान थे तो वहाँ पे चेचक की बीमारी आ गई थी, और वो गुरु साहब ने सबको ये आशीर्वाद दिया कि उनके पास जो सरोवर है जिसमें वो स्नान करेगा वो चेचक की बीमारी से मुक्त हो जाएगा। और गुरु साहब ने वो चेचक पूरा अपने शरीर में लेके अपना शरीर त्याग किया था। सुबह 6 बजे से कार्यक्रम चल रहा है, जिसमें पाठ साहब हुआ, नित्यनेम हुआ, उसके बाद में कीर्तन वाचन हुआ, उसके बाद में पूर्ण समाप्ति होगी। चरणजीत सिंह कालरा, अध्यक्ष गुरुद्वारा सुख सागर।